हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। सो फ्रेंड्स, आज बहुत ही ज़बरदस्त आप लोग के लिए एक लाई हूँ होम रेमेडीज़ काढ़ा, जिसको पीने से सर्दी खांसी जुकाम पूरी तरह से ठीक हो जाएगा और पूरी तरह से स्वस्थ है। क्योंकि जिस तरह से सीजन बज रहा है और मौसम चेंज हो रहा है, उस वजह से हर घर में सर्दी खांसी जुकाम बहुत ही आम और बहुत हो गया है। आउ प्लस में एक कोविड भी फिर से दोबारा कम बैक कर लिया, जिस वजह से हर घर में परेशानी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। बच्चों से लेके बूढ़े बुजुर्ग के लिए बहुत समस्या, बहुत ही परेशानी हो रही है। फ्रेंड्स, अगर कुछ प्रिकॉशन अगर घर में ही रखा जाए तो बहुत हद तक हम अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं और इम्यूनिटी को अपने बढ़ा सकते हैं। तो उसी के लिए एक लाए हैं आज आप लोग के होम रेमेडी, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही उम्दा है, जिसको आप बनाकर पीजिए और अपने बच्चे और बड़ों बूढ़ों से भी को पिलाइए और अपना ख्याल रखिए। तो चलिए देखते हैं। 2 गिलास पानी डाल दीजिए। ये है अदरक डालेंगे, दालचीनी का टुकड़ा है, ये भी बहुत ही अच्छा है, सर्दी खांसी जुकाम में बहुत ही फायदेमंद करता है। ये है तुलसी, आप सभी जानते हैं कि इसमें बहुत ही गुण है, इनको गिनती करना बहुत ही मुश्किल है, इतना इसमें गुण है और सदियों गुण से भरा हुआ है ये तुलसी। तो इसको आप डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा। ये है लौंग, 5-6 लौंग के टुकड़े लिए हैं, इसको इसमें डालेंगे। ये बलगम, छाती में जमा हुआ कफ को पूरी अच्छी तरह से निकाल कर और इन्फेक्शन को दूर करता है। ये अजवाइन है, अजवाइन बहुत ही अच्छा और गुणकारी है। इसको 1 चम्मच दे देते हैं इसमें। गोल मिर्च का पाउडर है, ये हर घर में हर किचन में अवेलेबल होता है। ये गुड़ है, गुड़ में आयरन, कैल्शियम, विटामिन बहुत ही अधिक मात्रा में होते हैं, जिससे हमारी शरीर को इम्प्योरिटी को दूर कर और सर्दी खांसी को और शरीर में गर्माहट देता है गुड़। ये है हल्दी, हल्दी बहुत ही गुणकारी है और बहुत इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है, जिससे हमारी शरीर को बहुत ही अच्छा ब्लड प्यूरिफाई करता है और शरीर को बहुत ही इन्फेक्शन से दूर रखता है। ये भी अगेन ऑल इन वन बेनिफिशियल है। और सबको इस तरह से पकाएंगे, उतना पकाएंगे जो 2 गिलास पानी डाले हैं वो 1 गिलास हो जाए, उतना देर तक इसको पकाना है। इसको रिड्यूस करना है पानी को पका पका कर हाई फ्लेम पे। और ये देखिए 2 गिलास था, 1 गिलास का हो गया है, रिड्यूस हो गया इसका पानी। और इसका गैस ऑफ कर देंगे और उसको छान लेंगे। मेरा तो रेडी हो गया है और चलिए हम पी के दिखाते हैं कि किस तरह से बना है। बहुत ही अच्छा बना है। तो
तो आप लोग ज़रूर घर में ट्राई कीजिए और अपना कमेंट करके ज़रूर बताइए कि कितना ये आप लोग के लिए फ़ायदेमंद है, कितना बेनिफिशियल है। क्योंकि हमारे घर में जब कभी सर्दी खांसी जुकाम होता है तो मैं हमेशा इस काढ़ा को बनाती हूँ और अपने घर में सभी पीते हैं मेरे घर में। तो आप भी ज़रूर पीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उस बगल में बेल आइकन घंटी है तो उसको प्रेस करना ना भूलें। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। देन